Audio Jungle. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेस्ट हब। अज असी बना रहे हैं कड़ेऊ का अचार। चलो शुरू करते हैं। अपने कोल कड़ेऊ ने, इनू आपां थोड़े जे बरीक पीस कट करना है, ना ज़्यादा बरीक ते ना ही ज़्यादा मोटे पीस। ध्यान रहे कि जो अपनी नाइफ है वो शार्प होनी चाहिए है, जिहदे नाल ये आसानी नाल कट हो जाएंगे। इस तरह आपां कट करने हैं सारे कड़ेऊ। कट होके रेडी ने। चलो इहदे लई हुण आपां जो मसाले यूज़ करने ने, नमक, मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, सौंफ, कलौंजी, सुक्के मेथी, राई, जमैन, काली मिर्च पाउडर। चलो शुरू करते हैं। सरसों ऑयल, ਆਪਾਂ सरसों ऑयल ही यूज़ करना है। मेथी, कलौंजी, काली मिर्च, राई, जमैन ते सौंफ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾ ਲੈਣਾ ਕੜੇਊ 'ਚ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹ 'ਚ ਪਾਣਾ ਹੈ ਸਰਸੋਂ ਆਇਲ। तेल की क्वांटिटी आप अचार लिए ज़्यादा ही रखनी है, क्योंकि अचार च जो अपना सरसों ऑयल वो ज़्यादा ही पैंदा है। हुण असीं इह च पावांगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, सारे मसाले आप ऐड करते ने। हुण असीं इहनूं चंगी तरह मिक्स कर लांगे। ग्लव्स यूज़ करके असीं इहनूं मिक्स कर रहे हैं, ताकि साडे हत्थां नूं ये मसाले ना टच होण। तुसीं देख सकते हो किस तरह आप इहनूं मिक्स करना है। पूरी चंगी तरह आप मसालिਆਂ ਨੂੰ मिक्स करना है ਇਹਦੇ 'ਚ। ਤਾਂ ਜੋ ਮਸਾਲੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਐਡ ਹੋ ਜਾਣ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਈਜ਼ੀਲੀ ਇਹ ਅਚਾਰ ਆਪਾਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਘਰ 'ਚ। देख सकते हो पूरी चंगी तरह से मिक्स कर रहे हैं। मसाले साडे मिक्स हो चुके ने। हुण असीं इहनूं एक डब्बे 'ਚ रख दांगे बनन लई। देख सकते हो कितनी ईजीली असी चार रेडी किया है।